हाँ, तो क्वेश्चन देखो, 12 प्लेटों और 9 चम्मचों का कुल मेल 339 है। तो हमें 4 प्लेटों और 3 चम्मचों का मूल बताना है। तो इसको लिखेंगे कि 12 प्लेटें और 9 चम्मच है। चम्मच को स्पून बोल दिया, स्पून 339 रुपीज है। तो हमसे 4 प्लेटों का मूल्य और 3 चम्मचों का मूल्य जो है पूछा जा रहा है, कितना होगा। आप बताओ, 12 से 4 आया तो 3 से डिवाइड किया गया होगा, 9 से 3 आया इधर भी 3 से डिवाइड किया गया होगा, तो इसको भी हम लोग 3 से डिवाइड कर देंगे। तो 3 1 जा 3, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9। तो 4 प्लेटें और 3 चम्मचों का मूल्य कितना होगा, 113 रुपया। ये इस क्वेश्चन का आंसर है।